तो हेलो दोस्तों, आज सुबह सुबह बारिश हो रही थी तो हमने सोचा सामान लेने कैसे जाएं। तभी हमने देखा कि बारिश हुई थी, फिर हम फटाफट से पहुंच जाते हैं सामान लेने के लिए। दोस्तों, रास्ते में इतनी कीचड़ थी ना कि गाड़ी चलाना भी मुश्किल हो रहा था, और एक हाथ से ब्लॉग बना रहा था तो और ज़्यादा दिक्कत होती है। फटाफट से आ जाते हैं हम सामान लेने के लिए दुकान पे। दोस्तों, फिर हम सामान लेके फटाक से घर पे आते हैं, दुकान में सारा सामान सेट करते हैं। फिर हम देखते हैं कि अभी तो थोड़ी धूप है, मतलब ज़्यादा गर्मी भी हो रही है। बारिश होने के बाद मौसम थोड़ा गर्म हो गया है ना, तो थोड़ी गर्मी लग रही थी। तो ये भैया आ जाते हैं, हमें सामान देते हैं फटाफट से, एक कोल्ड ड्रिंक, थोड़ा नमकीन, बिस्किट, अंडे देते हैं इनको। फटाक से हम इनके पैसे दे देने लगते हैं कि कितने पैसे हुए, इनके पैसे काट के देते हैं हम पैसे इनको वापस। तो आज का ब्लॉग यहीं ख़त्म होता है।